मैडम अभी आपका साउंड चेक करेगा, ठीक है? मैडम मैडम आर यू रेडी? मैडम हेलो, अंडरटेकर। मैडम प्लीज अब डराने का जरूरत नहीं है, वापस करेंगे, ठीक है? आराम से, हाँ, स्लोली स्लोली। बस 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 बस। ओ दर दर दे मैं टुकड़े मंगदा ओ ते मंग के करदा। नेक्स्ट है, ओके सर, स्टार्ट। सर ये सब यहाँ पे नहीं सुनाना है। यहाँ नहीं है सुनाना तो फिर कहाँ सुनाना है? सर वो मुझे नहीं मालूम, पर कोई तो समझ है। बोला है इसको गम कहते। बोला है नहीं